भारतीय ट्रेन सिर्फ भारत में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में मशहूर है। सिर्फ ट्रेन ही नहीं बल्कि कुछ रेलवे स्टेशन भी विश्व भर में प्रसिद्ध हैं और भारत में बहुत सारे रेलवे स्टेशन और प्लेटफॉर्म बहुत ही साफ सुथरे हैं। क्या लेकिन आपको पता है कि सबसे गंदा रेलवे स्टेशन कौन सा है? रेलवे स्वच्छ पोर्टल के अनुसार तमिलनाडु शहर में स्थित पेरू नगलाथुर स्टेशन भारत के सबसे गंदे रेलवे स्टेशनों में से एक है। प्लेटफॉर्म से लेकर ट्रेन की पटरी तक गंदगी फैली रहती है। भारत के कुल 720 स्टेशनों में से 10 सबसे ज़्यादा गंदे स्टेशन हैं। 10 गंदे स्टेशनों में 6 रेलवे स्टेशन तमिलनाडु के ही हैं।